अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ लाइबा फ्रॉम स्काई रियल्टर्स बहरिया टाउन लाहौर। आपने सुना तो होगा, आज का सरमाया बनेगा कल का मुनाफा। अगर आज इन्वेस्ट नहीं करोगे तो कल को कमाओगे कैसे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसके डेवलपर ने अपने 9 प्रोजेक्ट सक्सेसफुली डिलीवर कर दिए। बहरिया टाउन की हिस्ट्री में पहली बार बनने जा रहा है डीए चिराया के कॉन्सेप्ट पे दी ओएसिस ग्रैंड-14। फेसिंग फाउंटेन और आईफल व्यू के साथ आपको मिलेगी बहरिया टाउन में शानदार लोकेशन पर प्रीमियम लाइफस्टाइल। ये 11 स्टोरीज बिल्डिंग है जिसके एवरी अपार्टमेंट के साथ आपको मिलेगा प्राइवेट टेरेस विद 4 to 5% सिटिंग कैपेसिटी। स्टूडियो 1 बेड 2 बेड और पेंट हाउसेस के साथ आपको मिलेगी मल्टीपल अमेनिटीज, जिम, सोना, स्पा, रूफटॉप गार्डन और भी बहुत सी अमेनिटीज इसमें शामिल हैं। अगर इसके रेट की बात करें तो ये 16,000 पर स्क्वायर फीट प्री लॉन्च रेट है। इसकी बुकिंग स्टार्ट हो रही है जस्ट ओनली 20% से। If you are interested for more details, then contact with us and visit our office at Bahria Town Lahore.